आंवले के गुड़ के बारे में तो आप सभी लोगों को पता ही है। साथ में मैंने भी एक आंवले की वीडियो में आप लोगों को बताया भी है। लेकिन कई बार कच्चे आंवले कई लोगों को खाना पसंद नहीं होते। उसका जो केसैला रस रहता है, अम्ल रस रहता है, वो कई लोगों को पसंद नहीं होता। तो बस उसको कुछ स्वादिष्ट बनाने के लिए आज हम यहाँ पे आंवले के मुरब्बा के बारे में जानेंगे। वैसे तो अक्सर जो घरों में मुरब्बा बनाया जाता है उसमें जो मात्रा होती है वह हमारे जितनी आंवले की है उससे दुगनी हम शक्कर की मात्रा लेते हैं। इस तरह से वह मुरब्बा पौष्टिक नहीं रहता। सिर्फ स्वाद के लिए तो काफ़ी अच्छा रहता है, लेकिन यदि हम आंवला खा रहे हैं, हमें स्वादिष्ट के अलावा हमें अपने सेहत के लिए भी खाना ज़रूरी है। इसलिए आज हम यहाँ पे गुड़ के मुरब्बे के बारे में जानेंगे। लेकिन यदि आप शक्कर यूज़ करना चाहते हैं तो गुड़ और शक्कर दोनों आप आधा आधा कर सकते हैं। पूरी शक्कर मत लीजिए, वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, स्वाद के लिए अच्छा रहेगा। इसलिए यदि आपने 1 किलो आंवले लिए हैं तो उसमें आप आधा किलो शक्कर लीजिए और आधा किलो गुड़ लीजिए। या तो आप 70% गुड़ रखिए और आपका जो 30% बचता है वो आप शक्कर ले सकते हैं। इस प्रकार आप उस मात्रा को रख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि मुरब्बा कैसे बनेगा। मुरब्बा बनाने के लिए यहाँ मैंने आंवले लिए हैं। जो आंवले ख़राब हैं, दाग जैसे दिख रहे हैं, वो आंवले आप काट के निकाल दीजिए और पीछे का भाग भी काट दीजिए। आंवले को अच्छे तरीके से घिसिए, पूरी नीचे तक नहीं घिसना है, बहुत ही कसाया रहेगा वो। ख़राब वाले पार्ट आप निकाल दीजिए, इसको बिल्कुल भी यूज़ मत करिए। ऑर्गेनिक गुड़ का ही हमें प्रयोग करना है यहाँ पे। यहाँ पे मैंने आंवले में कुछ गुड़ और थोड़ी सी शक्कर मिक्स करके रखी है और ऊपर से अभी मैं थोड़े से और आंवले ऐड कर रही हूँ क्योंकि गुड़ ज़्यादा हो गया था। तो इसे आप मिक्स करके 24 घंटे के लिए रख दीजिए। अच्छे से मिक्स करिए जिससे वो प्रॉपर तरीके से गुड़ पूरे आंवले में मिल जाए। अभी आप देख रहे हैं इसमें गुड़ का जो रस है, जूस है, वो निकल गया है। अभी उस बर्तन को हम गैस में चढ़ाएंगे और उसको चलाते रहेंगे। बनाने में थोड़ा सा टाइम लगता है, वक्त जाता है। आप इसको कंटिन्यू चलाते रहिए, बीच में छोड़ दीजिए। अभी आप देख रहे हैं कितना वो पतला दिखाई दे रहा है, उसकी चाशनी बहुत पतली है। जब तक चाशनी अच्छे से गाढ़ी ना हो जाए, चाशनी ख़त्म ना हो जाए, तब तक हमें उसको पकाते रहना। अभी देखिए कितनी गाढ़ी पतली है चाशनी। अभी आप देखिए चाशनी काफ़ी कम हो चुकी है। ये देखिए, यदि हमने चम्मच से किया तो चाशनी नीचे टपक भी नहीं रही है। इसका मतलब चाशनी काफ़ी कम हो रही है और हमारा मुरब्बा बन ही चुका है। बस हमें 5 मिनट और पकाना है और ये मुरब्बा आपका रेडी हो गया।